Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eşimin yerini ben aldım. İlk önce o konuşuyordu normalde ama artık ben konuşuyorum. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bizler de değil. तो ये बात ये हुई है, मैं करने लगा था अस्सलाम वालेकुम, तो वो पहले उन्होंने कहा है कि जी अस्सलाम वालेकुम, मैं करती हूँ शुरुआत, सबसे पहले वेलकम करती हूँ। तो आज हम बात करेंगे तुर्की के बारे में और पाकिस्तान के बारे में। क्या बात करेंगे, यानी कि डिफरेंस क्या है इसमें, पाकिस्तान में और तुर्की में हम क्या पहनते हैं, क्या खाते हैं, क्या पीते हैं, वो सारे डिफरेंस के बारे में बात करेंगे। Arkadaşlar bugün sizinle Pakistan ile Türkiye'nin arasında ne gibi farklar var onları konuşacağız. Kıyafet olsun ya da günlük hayat olsun ya da evlendikten sonraki hayat olsun, büyüklere karşı saygı olsun. Bunlar nasıl, sizinle bunları konuşacağız. अच्छा जी, सबसे पहले बात जो है वो करेंगे लिबास के बारे में। तो उधर और इधर जो लिबास पहनते हैं वो लड़कियां या लड़के जो भी हैं वो उधर ऐसे लिबास पहनते हैं, पैंट और शर्ट, ये आपने भी फिल्मों और ड्रामों में देखा ही होगा। तो इधर के जो लोग हैं वो लंबी कमीजें पहनते हैं, लेकिन उधर लंबी कमीजों का बिल्कुल रिवाज नहीं है, पहनते हैं लेकिन बहुत कम लोग, लेकिन इतनी लंबी नहीं होती, यानी कि एक शर्ट जो होती है उससे थोड़ी सी लंबी कह लें, ये होती है जी। Arkadaşlar aslında buradaki kadınlar ata bütün insanlar diyebilirim. Böyle desenli kıyafetleri, uzun kıyafetleri ya da böyle pullu süslü kıyafetleri daha çok seviyorlar. Ama biz Türkler her zaman böyle sade şeyleri seviyoruz. O yüzden bu çok değişik bir şey bizim için. Mesela ben buraya geldiğimde tabii ki de o kadar böyle abartılı ya da pullu süslü şeyler giyemedim maalesef. Çünkü sevmiyorum. O yüzden ben böyle daha çok sade şeyleri tercih ediyorum. Mesela biz Türkiye'de pantolon olsun, gömlek olsun, tişört olsun, onun gibi şeyler giyiyoruz. जो मैंने बताया ना कि ऐसे कपड़े वगैरह पहनते हैं, वो यही बात हुई है अभी तुर्की में भी, ठीक है। दूसरे नंबर पे है शादी, शादी का ये डिफरेंस है, हमारे उधर ये ढोल धमका ये वो सारा कुछ सिस्टम चलता है, छुरलियाँ पटक, लेकिन उधर ये वाला सिस्टम बिल्कुल भी नहीं है। उधर सिंपल वो मैरिज हॉल में जाते हैं, मैरिज हॉल में जाके उधर जो कुछ होता है वही होता है, इधर तो वो असला वगैरह, यानी कि जो भी ऐसी चीजें हैं ना वो करते हैं, इलीगल जो चीजें हैं, लेकिन उधर ये वाला रिवाज नहीं है। उधर है लेकिन वो बस ढोल तक है। Aslında bir değişiklik var. Şimdi diyoruz ya evlilik konusunda mesela. Türkiye'de aslında birçok kişi diyeyim. Çünkü ilk önce çocukla mesela şimdi biz nasıl evlendik mesela. Biz ilk önce birbirimizi tanıdık. Direkt ailem hani demedi ki işte biz Rana'yı sevdik, beğendik falan. Ben seni gördüm, ben seni beğendim. O yüzden ben evlenmek istedim. Ama arkadaşlar burada çok acayip bir şey var. Aslında İslam'a uygunmuş diye biliyorum. Tabii ki de biz de İslam'ı biliyoruz. Ama burada daha çok böyle değişik. Anne baba kızını evlendirirken kendi akrabalarından birini seçiyormuş. Bir dakika. Thodi thodi batata hu na main bhi saath main bhi bhul jata hu na. Theek hai abi. Acha to ye baat ki hai ki udhar ye system hai ki उधर सबसे पहले लड़की और लड़के को आपस में मौका देते हैं कि एक दूसरे को जाने जानने के बाद उसके बाद फिर उसकी शादी होती है, पहले मंगनी होती है, वो भी उनके रूल्स के मुताबिक होती है जो भी है सिस्टम। उसके बाद मौका उनको दिया जाता है घूमने फिरने का, घूमने फिरने भी जाते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर उनको समझ आती है तो फिर एक दूसरे के घरों में जाके बात करते हैं कि जी हमारे बच्चे कह रहे हैं जी हमें शादी मंजूर है, फिर उसकी डेट फिक्स की जाती है, फिर जाके उनकी शादी होती है। लेकिन हमारे ऐसा सिस्टम नहीं है, थोड़े से चेंज है। अच्छा जी, आप आगे बोले हम। İlk önce mesela çocuk mesela nasıl desem şimdi anlatamadım ama istemeye gidiyorlar kızı. Kızın evine gidiyor istemeye. Burada da öyle bildiğim kadarıyla. Ha, bilkul ese. Yani ki ladki ka aatma aane jab jaate hain. İstemeye gidiyor. Ama şöyle bir şey var. Burada ben mesela ilk geldiğimde büyükler bana böyle saygı gösterdi.
şu elini arkadaşlar benim böyle kafama koymuşlardı resmen. Ha, egg Ben mi? çok şaşırdım. अच्छा तो ये कह रही है कि इधर एक और चेंजिंग है, जो हमारे बड़े हैं या औरतें हैं बड़ी, वो ऐसे करती हैं कि जब किसी के घर जाओ या कोई आता है मेहमान, तो सर पे हम ऐसे प्यार देते हैं या कंधे पे प्यार देते हैं। तो उधर ये सिस्टम नहीं है, ये पहली दफा यानी कि उन्होंने देखा था। एक मिनट मैं आपको दिखा देती हूँ, ये इज्जत की बात है, ये देख, ये देखना, ये मैं हमारा उधर ऐसे होता है, ऐसे होता है, ये इज्जत की बात होते हैं हमारा उधर, पर इधर वो इनके सर में प्यार देते हैं। इनके ये सिस्टम है कि हाथ पकड़ के ना, कोई आपका बड़ा है या कोई भी इज्जत की जगह पे है, उसका हाथ पकड़ के तो अपने चूम के हाथ और माथे पे लगाते हैं। तो ये भी बहुत चेंजिंग हाँ, ये है। चेंजिंग है थोड़ी सी, इधर हमारे लिए भी ये अजीब सी बात है। आपने फिल्म भी देखी होगी, एक वो मशहूर फिल्म ड्रामा, तो उसमें भी ये सिस्टम आपने देखा होगा। तो दूसरे नंबर पे है तुर्की और पाकिस्तान की लाइफ में यानी कि क्या फर्क है, उधर रहने सहने में, खाना पीना, ये वो, ये बात करेंगे। हाँ जी बोले आप। Şimdi şöyle, biz eşimle ilk evlendiğimizde böyle çok rahat, çok özgürdük. Neden özgürdük? Türkiye'deydik bir keresinde mesela. Biz eşimle ikimiz de çalışıyorduk bir tekstilde. Ondan sonra öğlen yemeğinde olsun, biz her zaman çok sevdiğimiz bir pilavcı vardır. Oraya gidip böyle pilav yerdik. Ondan sonra iş çıkışı olsun mesela, böyle denize giderdik, böyle biraz turlardık. Ondan sonra eve gelirdik. Ama maalesef Pakistan'da öyle şeyler olamıyor. Nasıl desem, ya da zaman bulamıyoruz, ya da Çocuklar oldu burada bende yaşam bu galiba. şekilde. Biz de bu yaşama uymaya çalışıyoruz. Zaten eşim uyumlu ama ben uymaya çalışıyorum yani. ये bağlı है, उधर और इधर की लाइफ में ये सिस्टम है कि उधर हम डेली घूमने भी चले जाते थे, काम भी करते थे, ये वो सारी बातें चलती थी, और ज़्यादातर हम इकट्ठे वक्त गुजारते थे। उसका ये है कि मेरे ख्याल से पहले बच्चे नहीं थे उधर जब थे, तो उसके बाद कहते हैं कि जी इधर जब हम आ गए हैं, जब ज़्यादा घूमना फिरना नहीं होता तो ज़्यादा वक्त मेरा घर में गुजरता है। वो इस वजह से कि मेरे ख्याल से बच्चे हो गए हैं, काम का सिस्टम ये वो, थोड़ा चेंजिंग ये है। और आगे Ondan sonra buranın mesela suyu olsun, toprağı olsun, taşı olsun gerçekten de çok farklı. Eğer başka bir ülkeden geliyorsanız, mesela ben buraya ilk geldiğimde alışamadım. Neden alışamadım? Bir kere sokaklarda ben Türkleri görmeye alışıktım. Türkçeyi duymaya alışıktım ama burada Urdu'yu duyuyordum her zaman. O yüzden biraz değişikti benim için. Dur. अच्छा तो उधर यानी कि जब कहती मैं आई हूँ इधर, तो मैंने रोड देखे, इधर का माहौल देखा, थोड़ा तो बहुत अजीब लगा पहले, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता मैंने यानी कि एक्सेप्ट करने लगी कि चलो जी जो भी है अच्छा है सिस्टम, अपना ही है। तो उसके बाद मुझे अब इन चीज़ों की आदत पड़ गई, अब मुझे कोई मसला नहीं होता बात करने में हर एक के साथ, यानी कि सिस्टम होता है जो, वो हमारा जो सिस्टम है अब उस सिस्टम में डाल गई है। हम लोग पहले बहुत ज्यादा घूमता था, अब नहीं इतना घूमता, या तो टाइम ही नहीं मिलता, पर इतना ज्यादा हमें पसंद था। अच्छा तो और उसके बाद शॉपिंग के बारे में बात करेंगे, उधर क्या सिस्टम है और इधर क्या सिस्टम है। Şimdi böyle bir şey, bizim orada daha çok böyle kadınlar alışveriş yapıyor. Burada sanırım erkekler alışveriş yapıyor evden alışverişini, ya da bilmiyorum o kadar. Ama burada baktığım kadarıyla daha çok erkekler alışveriş yapıyor, ev alışverişini. Biz kadınlar mesela pazara gidip böyle saatlerce gezeriz, ya da işte böyle meyve sebzeyi iyi seçeriz falan. Ama burada erkekler bu konulara daha böyle genel yönelik bir şekilde işe giriyorlar burada. एक मिनट, ऐसे बात कि उधर का सिस्टम ये है, उधर ज़्यादातर औरतें जो है ना, घर के कामों में जो भी है, सब्जी लानी है जो भी है, लेकिन इधर सिस्टम थोड़ा सा चेंज है। चेंज ये है कि उधर सब्जियां जो लेके आती थी वो इधर तो वाजे लगाते हैं ना आके सब्जी वाले, लेकिन उधर ये नहीं, उधर बाजार लगता है, बाजार से आपने सब्जी लेके आनी है औरतों ने,
देख के लेके आते हाँ, हैं। इधर तो वो वही शापर के अंदर डाल के देते हैं ना, हाँ, तो हम लोग हाथ ला ला के अच्छा से देख के चेक करके हर चीज फिर लेते हैं। वो ये नहीं कहते कि आपने ये छोड़ दे, मैं खुद डाल के दे देती हूँ। हाँ, अपनी मर्जी से आप डाल सकते हैं शॉपर में जो आपको पसंद है, चाहे वो सब्जी है चाहे वो फल है। लेकिन इधर थोड़ा सा सिस्टम चेंज है, ये भी थोड़ी सी चेंजिंग है। और क्या रह लिया? और हमने सारा माशाल्लाह बात की है, आज के लिए इतना ही, तो मिलते हैं इंशाल्लाह नई वीडियो में। और एक बात और, हाँ, लाइक कर दिया करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोबारा इंशाल्लाह मुलाकात होगी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और मेरा जो इंस्टाग्राम का, लोग कुछ लोग कहते हैं कि बात करना चाहते हैं, तो उसके लिए मैं अपना नीचे इंस्टाग्राम का लिंक दे रहा हूँ, तो आप उधर रابطہ कर सकते हैं मेरे साथ। Arkadaşlar bugünlük yeter. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizlere Instagram adresimizi buradan veriyoruz. Bizleri oradan takip edebilirsiniz. Bizlere mesaj da atabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de bizim videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamünaleyküm.